અત્રે ઉલ્લેખનીય છે કે ઉત્સવ પ્રિય નગરીમાં તમામ જ્ઞાતિના લોકો રહેતા હોવાથી દરેક ધર્મની ઉજવણી ઉત્સાહ ઉમંગ અને આસ્થા સાથે ઉજવવામાં આવી રહ્યો છે ત્યારે વડોદરા શહેરમાં નિકાસ સંસ્થા દ્વારા દર વર્ષે નવરાત્રિ ઉત્સવના નવમા દિવસ બાદ એટલે કે દશેરાના દિવસે રાવણ દહનો ભવ્ય કાર્યક્રમ પોલો ગ્રાઉન્ડ ખાતે રાખવામાં આવે છે એટલું જ નહીં આ રામાયણ રામલીલા પણ ભજવવામાં આવે છે આ વર્ષે પણ વર્ષોની પરંપરા મુજબ નિકાસ સંસ્થા દ્વારા દશેરાની ભવ્ય ઉજવણી અંતર્ગત રાવણ મેઘનાથ અને કુંભકર્ણના પોતળાનું દહન માટેની તૈયારીઓ શરૂ કરી દેવામાં આવી છે આ પોતળાઓને તૈયાર કરવા માટે બાવીસ જેટલા બંગાળી કારીગરો કામે લાગી ગયા છે मैं रवि शुक्ला निका का वाइस प्रेसिडेंट। ये जो हमारी रामलीला है इस बार ये फोर्टी फोर्थ मतलब चुमालीस में रामलीला है अब हर साल हमारे यहाँ जो रा, राम रामलीला के बाद रावण दहन का कार्यक्रम होता है ये जो रावण है ये बन के आप देख ही रहे हो पीछे लगभग तैयार है ये रावण बनाने वाले जो है ये आगरा से एक टीम आती है और काफ़ी सालों से आती है और ये जो टीम है उनके साथ काफ़ी सदस्य आते हैं वो दो या तीन दिन यहाँ रुकते हैं और बड़ोड़ा में जितने भी उनको ऑर्डर होते हैं उनका बनाते हैं फिर गुजरात में दूसरी जगह जाते हैं और इसमें काफ़ी मटेरियल वो लोग यूज़ करते हैं जैसे बांस फिर पन्नी साड़ी घास काफ़ी मतलब होता है और मेहनत का काम है और ये भी हमारे एक जो मेंबर है उनकी फैक्ट्री है और काफ़ी बड़ी जगह लगती है इस चीज़ के लिए बहुत व्यवस्था करनी पड़ती है उनके जितने मेंबर्स आते हैं उनकी व्यवस्था करनी पड़ती है अब बारह तारीख को जब चौवालीस में रावण दहन होगा उसके एक दिन पहले मतलब ग्यारह तारीख को हमको ये पूरे पुतले यहाँ से शिफ्ट करना पड़ेगा पोलो ग्राउंड पे। और उसके लिए भी हमारी निकाय की एक पूरी टीम लगती है काफ़ी सालों से हम लोग ये चीज़ का मैनेजमेंट कर रहे हैं उसमें हमारे प्रमुख श्री प्रवीण गुप्ता जी महामंत्री अमरेंद्र कुमार मिश्रा ये लोग सब मिल के एक टीम के रूप में पहले पेपर वर्क करते पेपर वर्क के अनुसार फिर उसका एग्जीक्यूशन करते हैं और इस तरह से ये काफ़ी कोऑर्डिनेशन करना पड़ता है हालांकि लोगों को लगता है कि वहाँ रावण पहुँच गया उसको रावण दहन हो गया लेकिन उसके पीछे लगभग एक महीने की जो मेहनत होती है हम लोग सब अपना काम धंधा सब छोड़ के ये व्यवस्था करते हैं रवि शुक्ला